See, yesterday we have done about banking sector, right? Introductory part of banking. Now it is insurance. So what do you mean by insurance? See, insurance is nothing but a protection against the risk that may arise from any asset in the future. And that is spread over a large number of people. Okay, that is known as insurance. Now, because see, it cannot be taken up by single individual, by born by one individual. Therefore, insurance company accepts premium from you for the consideration of the spread of the risk. Now they are ready to take your risk. No, in the company comes forward and they tell you, we are ready to share with your risk that may arise in the future. May arise means it is not compulsory that loss will occur. It is not certain that loss will occur. Yes, in case of life insurance, we can say that death will certainly occur. Death will certainly occur because it is certain that it has to be happening on a certain future date, right? But if we look at assets, we cannot say these assets are going to be definitely they are going to be burning in the future. Ya fir chori honi wali hai. Ye hum certainly nahi bol sakte. Ye pakka nahi bol sakte. ठीक है, तो जो losses होने वाले हैं उनको उठाने के लिए इंश्योरेंस कंपनी आगे आती है. अब उसके कंसिडरेशन के लिए, क्योंकि आपका रिस्क है, आपकी एसेट्स हैं, अगर वो चोरी हो जाए, अगर उनमें आग लग जाए, ये डैमेज हो जाए, कोई तो डैमेज हो जाए, अगर नेचुरल क्लैमिटीज की वजह से. अभी आपने ओ माय गॉड मूवी देखी होगी, उसमें देखो उसका पूरा शॉप अर्थक्वेक की वजह से डैमेज हो गया. ठीक है, तो वो सर्टन क्लॉसेस होते हैं. अगर आपके क्लॉज में लिखा हुआ है नेचुरल कैलामिटीज का जो लॉस है वो कवर्ड है, तो आपको कवर करके मिलेगा, अदरवाइज नहीं मिलेगा. इट्स लाइक दैट वे. ठीक है, तो वो सर्टन क्लॉजेस, टर्म्स एंड कंडीशंस हमको पढ़ने पड़ते हैं. तो इंश्योरेंस का मतलब क्या होता है? इंश्योरेंस मीन्स अ प्रोटेक्शन ऑफ द इकोनॉमिक वैल्यू ऑफ द एसेट्स. मीन्स आपकी जो एसेट्स हैं उनकी जो इकोनॉमिक वैल्यू पे जो फर्क पड़ेगा, अगर कोई नुकसान आया तो उनकी इकोनॉमिक वैल्यू कम हो जाएगी या बिल्कुल खत्म हो जाएगी, नहीं रहेगी, तो उसका प्रोटेक्शन आपको मिलता है. मतलब रिस्क को प्रोटेक्ट करता है. सो इट इज अ मेथड ऑफ स्प्रेडिंग ओवर अ लार्ज नंबर ऑफ पीपल, लार्ज नंबर ऑफ पर्संस, अ पॉसिबल फाइनेंशियल लॉस विच कैन नॉट बी बॉर्न बाई इंडिविजुअल. नाउ वन इंडिविजुअल कैन नॉट एफोर्ड टू टेक सो बिग लॉस, नीदर वन कंपनी कैन टेक. Therefore, company takes the help of another investors, and you can say another persons who are ready to take insurance policies. Now, because company accept premium from large number of persons at one time, therefore company earns large amount of premiums at one time. And that same amount of large amount of premiums is invested by the insurance company at one time, and they because the amount is invested and it is diversified. Of course, it is not invested in one particular area. No, it is segregated, it is diversified in different type of investments. Okay, now because it is a large number of amount is invested, therefore large amount of interest is earned by the insurance company. And this is how insurance company runs. No, they earn that amount of interest, large portion of interest is earned, and from that interest they pay you. They accumulate the interest for so many years and they pay you. When the loss occurs, they are ready to pay you. Now aise bhi nahi hota na, dekho, अगर समझो 10,000 लोगों ने मुझसे इंश्योरेंस पॉलिसी खरीदी, एग्जाम्पल, हाँ 10,000 पीपल हैव टेकन परचेज पॉलिसी फ्रॉम माई कंपनी, सो आई एम टेकिंग प्रीमियम फ्रॉम ऑल दोज 10,000 पीपल, राइट? 10,000 लोगों से मैंने प्रीमियम लिया. अब वो प्रीमियम जो मेरे पास आया,
ठीक है, जरूरी नहीं है ना कि 10,000 के 10,000 लोगों का नुकसान हो जाए, ऐसा जरूरी है? सबकी एसेट्स जल जाएंगी, सबकी एसेट्स का नुकसान हो जाएगा? ऐसा सिर्फ तब होता है जब एक पर्टिकुलर एरिया में, जैसे अर्थक्वेक आ गया, जैसे फ्लड आ गया, है ना, ये तब होता है कि सबकी एसेट्स जल गई, सबकी एसेट्स को, मतलब फ्लड आ गया तो सबकी एसेट्स डूब गई, है ना, सबके घर डूब गए या शॉप्स डूब गए, फैक्ट्रीज डूब गई, ये तब होता है। लेकिन जब तक ये नेचुरल क्लैमिटी नहीं आते हैं, तब तक, और एक एरिया में आता है ना, हर जगह तो नहीं आएगा, एक एरिया में आ गया फ्लड, ठीक है, जैसे जैसे मुंबई के कुछ एरियाज में सपोज, तो जरूरी नहीं है ना सबका नुकसान हो, मेरे कस्टमर्स कहीं और रहे हुए, उनकी एसेट्स कहीं और है, इन्वेस्टमेंट की हुई है, सपोज केरला में, गुजरात में, अलग अलग जगहों पे प्रॉपर्टीज खरीद के रखी हैं, तो उनका नुकसान थोड़ी हुआ है। तो बोलने का मतलब क्या है कि 10,000 लोगों से मैंने प्रीमियम लिया हुआ है, ठीक है, तो जरूरी नहीं है 10,000 लोगों का नुकसान हो ही हो, नहीं, यानी कि नुकसान कितनों का होता है, कुछ ही लोगों का होता है, कुछ लोगों का होता है, समझो एग्जाम्पल ले लो, 50% लोगों का नुकसान हुआ, तो प्रीमियम कितने लोगों से लिया, 10,000, नुकसान कितने लोगों का हुआ, 50%, यानी कि 10,000 का 50% क्या होता है, 5,000, है ना, तो 5,000 लोगों का जो रिस्क हुआ, जो लॉस हुआ, जो डैमेज हुआ, उसका रिस्क मुझे मेरी इंश्योरेंस कंपनी को उठाना पड़ेगा। हाँ, उठाऊंगी मैं, सबको क्लेम करके पैसा दूंगी, जितना जितना मैंने प्रॉमिस किया था उतना उतना मैंने उनको पे करना है, ठीक है, क्लेम जिसको बोलते हैं, क्लेम सेटल करना। अब वो मुझसे क्लेम करेंगे कि मेरा नुकसान हो गया, मेरी फैक्ट्री जल गई, मेरी फैक्ट्री का नुकसान हो गया, मेरा घर डूब गया, एंड लाइक दैट वे हम लोग क्लेम करेंगे। जब क्लेम करेंगे तो कंपनी पे करती है। अब कंपनी पे करेगी तो किस में से पे करेगी, जो प्रीमियम आया था उसी में से तो पे करेगी, अपने पॉकेट में से थोड़ी पे करती कंपनी। तो कंपनी के पास प्रीमियम कितना आया था, 10,000 लोगों का, लेकिन पे किसको कर रही, कितनों को कर रही है, 5,000। अच्छा तो आप मुझे बताएं, बाकी 5,000 का जो नुकसान नहीं हुआ था और मैच्योरिटी पीरियड खत्म हो गई पॉलिसी की, अब आपको प्रीमियम भरने की जरूरत है, तो क्या कंपनी आपको प्रीमियम वापस कर देती है? नहीं, नुकसान नहीं हुआ वो, उसमें मेरी गलती नहीं है, लेकिन अगर होता तो मैं तो भरती ना, मेरी कंपनी भर के देती है आपको, पूरा का पूरा रीइंबर्स करके देती, राइट? बट अभी नुकसान नहीं हुआ कुछ भी, समझो आपने कार का इंश्योरेंस लिया था, आपकी कार का एक साल में कोई कोई भी नुकसान नहीं हुआ, कुछ भी नहीं हुआ, चोरी भी नहीं हुई, आग भी नहीं लगी है, और एक खरोच भी नहीं आई है, चलो एग्जाम्पल ले लो, आप बहुत ख्याल रखते हो अपनी कार का, ठीक है, तो कोई नुकसान नहीं हुआ, लेकिन प्रीमियम तो भर रहे थे आप, इंश्योरेंस प्रीमियम कार का। अब ये तो नहीं होता कि एक साल खत्म हो गया, मैच्योरिटी खत्म हो गई कार की, पॉलिसी की, तो आपने क्लेम कर दिया प्रीमियम कि मेरा नुकसान नहीं हुआ, मेरा प्रीमियम वापस करो, नहीं, ऐसे नहीं होता है। तो जो वो प्रीमियम होता है ना, वो कंपनी का ही होता है, दैट इज एसेट टू कंपनी, दैट इज इनकम टू कंपनी, क्योंकि कंपनी वॉज रेडी टू टेक योर रिस्क, बट रिस्क नहीं हुआ, डैमेज नहीं हुआ, तो उसमें कंपनी का तो कोई फॉल्ट नहीं है ना। यानी कि आप सोचो, 10,000 लोगों में से 5,000 का नुकसान हुआ, तो बाकी 5,000 की तो जो प्रीमियम है वो कंपनी की बच गई ना, वो उनकी इनकम बच गई, आई बात समझ में? तो ये जो बचे हुए बहुत सारे अमाउंट होते हैं ना, ये कंपनी एक्यूमुलेट करती जाती है, जमा करती जाती है, और जगह जगह इन्वेस्ट करती जाती है, ठीक है, फिर इन्वेस्टमेंट से उनको इंटरेस्ट मिलता है, एंड द इंटरेस्ट दैट दे अर्न इज वेरी लार्ज, वेरी लार्ज, ह्यूज अमाउंट ऑफ इंटरेस्ट इज अर्नड बाय देम, एंड देयरफॉर वो, उनकी उतनी कैपेबिलिटी होती है कि जब नुकसान हो जाए तो 80 लाख, 90 लाख, 50 लाख का आपको भरपाई करके दे सकते हैं, इसलिए ये रीजन है, क्योंकि इतने सारे लोगों का वो इंश्योरेंस पॉलिसी खरीदते हैं, इतना सारा बड़ा अमाउंट प्रीमियम उनके पास आता है, एंड देयर फोर दे आर केपेबल ऑफ पेइंग ह्यूज अमाउंट ऑफ द क्लेम्स व्हेन एक्चुअल लॉसेस अकर। आई बात समझ में? समझ आया सबको? देखो अभी आप पढ़ोगे ना ये पैराग्राफ तो आपको समझ में आएगा कि ये सब वो ही लिखा हुआ है। देखो, एसेट्स का नुकसान सर्टन नहीं होता है, देखो द रिस्क मीन्स दैट देयर इज अ प्रोबेबिलिटी ऑफ लॉस, प्रोबेबिलिटी मीन्स चांसेस,
there is a probability of loss to an asset. That means it is not certain that the loss will occur. Likha hua hai dekho. It is uncertainty that gives risk rise to the risk. मुझे पता नहीं है कि रिस्क होगा कि नहीं होगा, और यही कहीं ना कहीं ये अनसर्टेनिटी होती है ना, यही रिस्क को मतलब बोलते हैं ना हम, रिस्क को पैदा करती है. दैट गिव्स राइज टू द रिस्क. यस, इफ देयर इज नो रिस्क देयर वुड नॉट बी एनी इंश्योरेंस. अगर रिस्क ही नहीं होगा तो आप इंश्योरेंस क्यों खरीदेंगे. हाँ, अगर लाइफ इंश्योरेंस की बात करें तो यस, उसमें थोड़ी अनसर्टेनिटी ज्यादा होती है, बिकॉज वी नो that on a certain future date death is certainly going to occur. yes, uske timing nahi pata hote, uska tarika manner nahi pata hota death kaise aayegi, lekin aani to hai na. is uncertainty ko, ab yahan pe bhi uncertainty hai ki kab aayegi aur kaise aayegi death, usko cover karne ke liye achanak se aa gayi, meri puri family meri income pe depend hai, ab meri achanak se death ho jayegi to meri family ko income kaun dega, मेरी फैमिली खाना पीना सब कैसे चलेगा, लाइवलीहुड मेरी फैमिली का कैसे चलेगा. सो ये सब अचानक हो जाता है. देयरफॉर इस ये सडन जो सडन कॉन्टिजेंसीज आ जाती हैं, सडन जो रिस्क अराइज हो जाते हैं, उनको बॉर्न करने के लिए, उनको उनको शेयर करने के लिए इंश्योरेंस कंपनी आगे आती है. ठीक है, समझ में आया? यस मैम. ओके, अभी देखिए मीनिंग ऑफ इंश्योरेंस दिया हुआ, ये वही है. इंश्योरेंस इज अ फाइनेंशियल सर्विस, ये आपको पता होना चाहिए. कि ये आपको कोई गुड्स नहीं बेचते हैं, ये कोई चीज नहीं बेचते हैं आपको, ये आपको बेचते हैं इंश्योरेंस पॉलिसीज. अब आपके पेपर तो दिखता है, पॉलिसी का डॉक्यूमेंट तो दिखता है, लेकिन जो सर्विस वो प्रोवाइड करते हैं वो सर्विसेज होती हैं, गुड्स नहीं होते हैं. ये पॉलिसी में सर्विसेज होती हैं कि नुकसान होगा तो रिस्क रिस्क. अभी जो रिस्क शेयर किया जाता है that is a service, not a commodity that is being bought and sold between the two parties, right? So insurance is a financial service. It is pooling of risk. Pooling means aapka risk fetch karke apne paas lekar aapko secure karti hai, and that is known as insurance. So therefore it is a contract between two parties. देखो ये दो पार्टीज के बीच में कॉन्ट्रैक्ट होता है. एक पार्टी होती है इंश्योरर और दूसरा पार्टी होता है इंश्योर्ड, INSURED, insured. And एक क्या होता है insurer, and insurer कौन होता है? Insurance company. Who undertakes? जो लेने के लिए रेडी होता है क्या? In the consideration of sum of money to make good the loss. आपके loss को अच्छा बनाने के लिए. Make good the loss. मतलब आपके losses को recover करके उसको आपके लिए benefit करने के लिए. उसको कहते हैं make good the loss. Suffered by the insured. Insured means client, जो insurance company से policy खरीदने आता है, company का customer, उसे कहते हैं insured. जो अभी insured हो गया, जिसकी asset insured हो गई, ठीक है? Against किसके लिए insured कर लिया आपने? कौन सी assets के लिए insured करते हो? जिनके ऊपर risk attach होता है. अगर risk ही नहीं होगा तो insurance क्यों होगा? हर एक चीज के साथ रिस्क अटैच है. आप कुछ भी खरीद लें, आपका घर खरीद लें, महंगी से महंगी चीज खरीद लें, ज्वेलरी खरीद लें, प्रेशियस स्टोन्स खरीद लें, घर खरीद लें, कार खरीद लें, कितनी भी महंगी कार खरीद लो ना, 50 लाख की कार, 1 करोड़ की कार खरीद लो, चलो उसमें भी रिस्क अटैच होता है. क्या उसको आग नहीं लग सकती है? ऐसा कोई लिखा होता है 1 करोड़ की कार खरीदोगे तो आग नहीं लग सकती है, चोरी नहीं हो सकती है? नहीं हो सकता है. नुकसान तो किसी भी चीज का हो सकता है ना, मटेरियल थिंग्स है. So that can be, you can suffer loss on any particular asset that you own. ठीक है, इसीलिए ये कॉन्ट्रैक्ट होता है दो जन के बीच में, एक इंश्योरर एक इंश्योर्ड. देर आर टू पार्टीज इंश्योरेंस, देर आर टू पार्टीज इन एन इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट. एक इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट में कितनी पार्टीज होती है? दो. एक इंश्योरेंस कंपनी जिसे कहते हैं इंश्योरर, एंड एक होता है क्लाइंट जिसे कहते हैं इंश्योर्ड पार्टी. देखो लिखा हुआ है, एवरीथिंग इज रिटन देयर. ठीक है, और जो जो मेन पॉलिसी का जो डॉक्यूमेंट बनाया जाता है ना, टर्म्स एंड कंडीशंस पे कॉन्ट्रैक्ट का, जिस कॉन्ट्रैक्ट का जो डॉक्यूमेंट बनाया जाता है ना, उसे कहते हैं इंश्योरेंस पॉलिसी. ये सब पूछे जा सकते हैं. हाँ,
तो आपको ये बहुत चीजें अच्छे से याद होनी चाहिए कि इंश्योरर कौन होता है, समझ होना चाहिए कि इंश्योर्ड पार्टी कौन होती है, डॉक्यूमेंट जो बनाया जाता है टर्म्स एंड कंडीशंस के ऊपर कॉन्ट्रैक्ट के बेसिस पे, उसे कहते हैं इंश्योरेंस पॉलिसी। ठीक है, अब जो प्रॉपर्टी, ध्यान से सुनो, जो प्रॉपर्टी इंश्योर्ड की है, इंश्योर्ड पार्टी मतलब क्लाइंट की है, अगर आपने उसका इंश्योरेंस ले लिया जिस भी प्रॉपर्टी का, ध्यान से सुनो, उसे कहते हैं सब्जेक्ट मैटर ऑफ इंश्योरेंस। क्या कहते हैं उसे? सब्जेक्ट सब्जेक्ट मैटर ऑफ मैटर ऑफ इंश्योरेंस, सब्जेक्ट मैटर, यस। उसका कॉन्ट्रैक्ट है ना, उसका नाम होता है सब्जेक्ट मैटर ऑफ इंश्योरेंस इज कार, सब्जेक्ट मैटर ऑफ इंश्योरेंस इज हाउस प्रॉपर्टी, है ना, सब्जेक्ट मैटर ऑफ इंश्योरेंस वाइफ। अभी हस्बैंड अगर वाइफ का इंश्योरेंस करवाते हैं तो वो सब्जेक्ट मैटर वाइफ की लाइफ हो गई ना, वो वाइफ का लाइफ जो है वो सब्जेक्ट मैटर है, और सब्जेक्ट मैटर में इंटरेस्ट होना तभी तो हम इंश्योरेंस ले रहे हैं। अब आपको कार में अगर कोई इंटरेस्ट ही नहीं है, ठीक है, तो फिर आप इंश्योरेंस क्यों ले रहे हैं? जरूर आपका उस सब्जेक्ट मैटर में इंटरेस्ट है ना, इंटरेस्ट मतलब वो आपका कुछ तो उसके साथ कनेक्शन है ना, तभी तो आप उसके उसके ऊपर जो डैमेज होने वाला है या कोई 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 क्या कह सकते हैं, रिस्क होने वाला है या अनसर्टेनिटी जुड़ी हुई है, रिस्क जुड़ा हुआ है, उसको कम करने के लिए, मिटिगेट करने के लिए, उसका डिस्ट्रक्शन कम करने के लिए आप क्या करते हो, आपका क्योंकि इंटरेस्ट अटैच्ड है इसीलिए आप उस सब्जेक्ट मैटर का इंश्योरेंस लेते हो। देखो लिखा हुआ है, इट मे बी इंश्योर्ड अगेंस्ट द लॉस अराइजिंग फ्रॉम अनसर्टेन इवेंट्स इन द फॉर्म ऑफ डिस्ट्रक्शन और डैमेज टू द प्रॉपर्टी और डेथ। देखो डेथ तो किसी पर्सन का होता है ना, तो डेथ भी आ गया यहाँ पे, मतलब सब्जेक्ट मैटर किसी पर्सन के बारे में भी बोल सकते हैं। सब्जेक्ट मैटर सिर्फ चीजों का नहीं होता है, सब्जेक्ट मैटर हम कह सकते हैं कि हस्बैंड की लाइफ का इंश्योरेंस, तो हस्बैंड की लाइफ में मुझे इंटरेस्ट है ना, समझ आ रहा है? किसी का हस्बैंड चला जाए तो अब पूरा डिपेंड तो उसके हस्बैंड पे था, पूरा फैमिली, अब उनका नुकसान, अनसर्टेनिटी हो गई, ठीक है, तो अब मेरी पूरी फैमिली चलेगी कैसे, तो इस ये पर्पस से हमारा सब्जेक्ट मैटर का इंश्योरेंस होता है। आई बात समझ में? क्योंकि मुझे इंटरेस्ट है, देखो आगे भी लिखा हुआ है, वो देखो डिसेबिलिटी ऑफ पर्सन, कोई पर्सन ना डिसेबल हो गया, पहले चल फिर सकता था, अब चल फिर नहीं सक रहा है, पर्सन है बट वो चल फिर नहीं सक रहा है, दैट इज नोन एज डिसेबलमेंट। तो डिसेबल हो गए पर्सन, अब अर्न नहीं कर सकते, अब अर्न नहीं कर सकते तो मेरा फिनेंशियल लॉस हो गया, फिनेंशियल लॉस होने की वजह से इंश्योरेंस कंपनी आपको क्लेम सेटल करके देती है, भरपाई करके देती है, कहते हैं ना उसे रीइंबर्स करके देना, ठीक है। अब आगे देखो, जो मैंने पॉइंट बोली ना इंटरेस्ट इन द सब्जेक्ट मैटर, वो लिखा हुआ है, द इंटरेस्ट विच द इंश्योर्ड मतलब द क्लाइंट हैज इन द सब्जेक्ट मैटर ऑफ इंश्योरेंस इज नोन एज इंश्योरेबल इंटरेस्ट। जो मुझे सब्जेक्ट मैटर में इंटरेस्ट है ना, जिसकी वजह से मैं इंश्योरेंस ले रही हूँ, उसे कहते हैं इंश्योरेबल इंटरेस्ट। क्या कहते हैं? इंश्योरेबल इंटरेस्ट, वेरी गुड, इंश्योरेबल इंटरेस्ट। हम ये कॉन्सेप्ट्स पढ़ रहे हैं, एक्चुअली ये पॉइंट्स में लिखा होना चाहिए, जब मैं आप हाँ बोर्ड पे ऑफ कोर्स पढ़ाती अगर, तो मैं ना आपको ये पॉइंट्स लिख के देती, इंश्योरर पहला पॉइंट उसकी मीनिंग क्या होती है, इंश्योर्ड सेकेंड पॉइंट उसकी मीनिंग क्या होती है, कौन होता है ये, ठीक है, फिर कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है, कॉन्ट्रैक्ट के अंदर में जो डॉक्यूमेंट होता है उसका नाम होता है इंश्योरेंस पॉलिसी, ये थर्ड पॉइंट कि इंश्योरेंस पॉलिसी को क्या बोलते हैं, ठीक है। तो एक कॉन्ट्रैक्ट में जो डॉक्यूमेंट बनाया जाता है टर्म्स एंड कंडीशंस के ऊपर, उसे कहते हैं इंश्योरेंस पॉलिसी, वो थर्ड पॉइंट हो गई। अब फोर्थ, आपकी फोर्थ पॉइंट हो गई सब्जेक्ट मैटर, वो क्या होता है, ठीक है, सब्जेक्ट मैटर मतलब जिसका हम इंश्योरेंस ले रहे हैं, जिस प्रॉपर्टी का, कोई भी एसेट का, उसे कहते हैं सब्जेक्ट मैटर। सब्जेक्ट मैटर में इंटरेस्ट है तभी तो हम इंश्योरेंस ले रहे हैं और उसे कहते हैं इंश्योरेबल इंटरेस्ट। ये आपकी फिफ्थ पॉइंट, इंश्योरेबल इंटरेस्ट। तो आप है ना ये पॉइंट में देखो, ये पैराग्राफ में लिखा हुआ है, मैं हमेशा ना इसको पॉइंट वाइज याद करवाती हूँ कि कितने कॉन्सेप्ट्स हैं वो देखो, ठीक है। अभी तक हमने पांच कॉन्सेप्ट्स देखे इंश्योरेबल इंटरेस्ट तक। अब क्योंकि आपको वाइफ की लाइफ में इंटरेस्ट है तो अगर आप उसका इंश्योरेंस करवा रहे हैं इसीलिए उसको कहते हैं इंश्योरेबल इंटरेस्ट, ठीक
ठीक है, पहली बात तो उसमें रिस्क अटैच है, हाँ कभी भी डेथ हो सकती है किसी की भी, वाइफ की लाइफ, हाँ अब वो मेरी वाइफ है, वो मुझसे अटैच है, इमोशनली हम अटैच्ड हैं, ठीक है, तो इसीलिए हम मुझे इंटरेस्ट है ना पर्टिकुलर पर्सन की लाइफ में, ठीक है, तो सब्जेक्ट मैटर क्या हो जाएगा, वाइफ लाइफ, द लाइफ ऑफ द वाइफ, द लाइफ ऑफ पेरेंट्स, द लाइफ ऑफ चिल्ड्रन, द लाइफ ऑफ स्पाउस, समझ आ रहे हैं आपको, क्लियर हो रहा है, तो यहाँ पे सिर्फ एसेट्स की बात यस मैम, नहीं, हम लाइफ की भी बात कर सकते हैं किसी के, क्योंकि वो मुझसे इमोशनली कनेक्टेड है, ठीक है, सिर्फ फिनेंशियली कनेक्टेड नहीं होते मॉम डैड हमसे कि वो हमको पैसा दे रहे हैं इसीलिए हमारे मॉम डैड है, नहीं वो इमोशनली भी हमसे कनेक्टेड होते हैं, तो ऑफ कोर्स कंपनी आपको इमोशनली तो नहीं ठीक कर सकती, लेकिन फिनेंशियली तो जो नुकसान हो गया वो आपको शेयर करती है ना, ठीक है, तो इंश्योरेबल इंटरेस्ट की मैं बात कर रही हूँ, इंटरेस्ट की, अब मेरा इंटरेस्ट तो मेरे मॉम डैड से बहुत तरीकों से जुड़ा हुआ है ना, इमोशनली, फिनेंशियली एंड एवरीथिंग, मेंटली एंड देन हर चीज से जुड़ा हुआ रहता है, ठीक है ना, तो इसीलिए उसको कहते हैं इंश्योरेबल इंटरेस्ट, ओके, जिसकी वजह से मैं इंश्योरेंस लेती हूँ उसे कहते हैं इंश्योरेबल इंटरेस्ट, ऐसा ही मेरे कार में भी मेरा इंश्योरेंस इंटरेस्ट है, सब्जेक्ट मैटर है कार, कार में इंटरेस्ट है, तब तो हम पहले तो इंटरेस्ट होना, दूसरा रिस्क अटैच होना, ये दो चीज़ों की वजह से ही तो मैं इंश्योरेंस ले रही हूँ, और अगर इंटरेस्ट की बात करो तो उस चीज़ का अगर मैंने इंश्योरेंस ले लिया जिस चीज़ में मेरा इंटरेस्ट है उसे कहते हैं इंश्योरेबल इंटरेस्ट। आगे बढ़ते हैं, डिपेंडिंग अपॉन द सब्जेक्ट मैटर, अभी अगर मैं सब्जेक्ट मैटर की बात करूँ द टाइप्स ऑफ इंश्योरेंस, अब क्योंकि मैंने सब्जेक्ट मैटर की बात कर ली तो दो दो तरीकों में डिवाइड होता है सब्जेक्ट मैटर, एक किसी की लाइफ का, पर्सन की लाइफ का, ह्यूमन बीइंग की लाइफ का, लिविंग बीइंग की लाइफ का, रादर मैं ह्यूमन बीइंग बोलूँ तो ज्यादा बेटर है, क्योंकि अभी तक ऐसा होता तो नहीं है कि आपने किसी एनिमल के लाइफ का इंश्योरेंस ले लिया, हाँ ऐसा आपका बिजनेस है, जू है, जैसे लोगों का बिजनेस होता है जू, तो जू में एनिमल्स होते हैं वो उनकी एसेट होती है, लेट मी टेल यू दैट, वो अगर अगर सब्जेक्ट मैटर का इंश्योरेंस ले रहे हैं, एनिमल्स का इंश्योरेंस ले रहे हैं, तो वो उनका बिजनेस है, वो जनरल इंश्योरेंस में काउंट होता है, समझ में आया आपको, तो डिपेंडिंग अपॉन द सब्जेक्ट मैटर देर आर टू टाइप्स ऑफ इंश्योरेंस, लाइफ एंड जनरल, लाइफ इंश्योरेंस एंड जनरल इंश्योरेंस, अगर मैं लाइफ की बात करूँ तो इट इज लाइफ ऑफ पर्सन ह्यूमन बींग्स, ठीक है, जैसे मैंने अपना खुद का इंश्योरेंस ले लिया, अपने मॉम डैड का इंश्योरेंस ले लिया, मेरे हस्बैंड का इंश्योरेंस ले लिया, मेरे मेरे सिबलिंग्स का इंश्योरेंस ले लिया, बात समझ आ रही है कि नहीं, yes, ma'am, समझ रही है। उसे कहते हैं लाइफ इंश्योरेंस, क्योंकि मेरा सब्जेक्ट मैटर क्या है, कोई चीज नहीं है, सब्जेक्ट मैटर क्या है, किसी पर्सन की लाइफ है, इसीलिए वो सब्जेक्ट मैटर है ना, लाइफ इंश्योरेंस बोला जाता है उसे, उस टर्म में उसे लाइफ इंश्योरेंस कहा जाता है, लेकिन अगर मैं बोलूँ कार का इंश्योरेंस, हाउस प्रॉपर्टी का इंश्योरेंस, मेरे फ्लैट का इंश्योरेंस, मेरी फैक्ट्री का इंश्योरेंस, मैंने जो सैलॉन ओपन किया है उसका इंश्योरेंस, अच्छा जो मेरी ज्वेलरी है उसका इंश्योरेंस, एसेट्स, किसी भी तरीके की आपकी एसेट, सबसे पहली तो आपकी एसेट होनी चाहिए ना, जब आपकी चीज ही नहीं है तब आप कहाँ से उसका इंश्योरेंस करवाएंगे, सबसे पहले तो इंश्योरेंस लेने के लिए आपकी खुद की चीज होनी चाहिए ना, वो तो उसे कहते हैं एसेट, अगर एसेट है, अगर उसके ऊपर रिस्क अटैच है, हर चीज में रिस्क अटैच होता है, ठीक है, अगर उसके ऊपर रिस्क अटैच है, और तीसरी चीज अगर उसके ऊपर उस सब्जेक्ट मैटर में आपका इंटरेस्ट है जिसे कहते हैं इंश्योरेबल इंटरेस्ट, तब आप जनरल इंश्योरेंस में आई मीन जनरल इंश्योरेंस लेते हैं, समझ आया, मतलब लाइफ इंश्योरेंस और जनरल इंश्योरेंस में क्या फर्क होता है, आपको समझ आया, क्लियर है, क्यों ये दोनों को, हाँ लाइफ इंश्योरेंस और जनरल इंश्योरेंस को क्यों अलग अलग किया, क्योंकि सब्जेक्ट मैटर अलग अलग है, एक सब्जेक्ट मैटर है जो लोग ह्यूमन बीइंग की लाइफ पे डिपेंड है, मतलब ह्यूमन बीइंग्स है वो कोई चीजें नहीं है, ठीक है, और एक है जो सारी चीजें हैं, जो नॉन लिविंग थिंग्स हैं, उनमें भी मेरा इंटरेस्ट है, इस उनमें भी रिस्क अटैच है, और वो मेरी एसेट्स हैं, उनमें मैंने अमाउंट लगा हुआ है, इन्वेस्टमेंट करी हुई है, पैसे लगाए हुए हैं, 30 करोड़ की कार खरीदी है,
30 लाख रुपए की कार खरीदी है, तो अब वो 30 लाख रुपए का नुकसान हो गया तो मैं बेयर नहीं कर पाऊंगी ना, ठीक है, तो उसको बेयर करने के लिए मैंने इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट खरीद लिया, जिसे कहते हैं जनरल इंश्योरेंस, ठीक है। आगे देखो, इन केस ऑफ लाइफ इंश्योरेंस, ये तो अभी वो ज्यादा स्पेसिफाई कर रहा है कि लाइफ में क्या होता है और जनरल में क्या होता है, जो मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ, फिर भी एक बार देख लेते हैं कि क्या होता है लाइफ में। लाइफ इंश्योरेंस में क्या होता है, अ स्पेसिफाइड अमाउंट बिकम्स पेबल ऑन द डेथ ऑफ इंश्योर्ड और अपॉन द एक्सपायरी ऑफ अ स्पेसिफाइड पीरियड व्हिच एवर इज अर्लियर। अब लाइफ इंश्योरेंस में क्या होता है, समझो अब मैंने अपनी लाइफ का इंश्योरेंस पॉलिसी खरीद लिया, ठीक है, अब मैंने खरीदा 20 इयर्स के लिए, अब 20 इयर्स पूरे हो गए, आई एम स्टिल अलाइव, तो क्या कंपनी बोलेगी नहीं मैं नहीं दूंगी पैसा क्योंकि आपकी डेथ हुई नहीं है? नहीं, कंपनी देगी, जरूर देगी। 20 इयर्स पूरे हो गए, डेथ नहीं हुई, तो भी देगी, वो ही लिखा हुआ है। और ये देखो वर्ड और लिखा हुआ है ना, वो और वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, बच्चे इग्नोर करते हैं छोटे से वर्ड को ये समझ के कि इट्स नॉट इम्पॉर्टेंट, बट द वर्ड और हैज इट्स सिग्निफिकेंस, हैज इट्स ओन सिग्निफिकेंस। नाउ आप पढ़ेंगे ना तो समझ में आएगा। इन केस ऑफ लाइफ इंश्योरेंस अ स्पेसिफाइड अमाउंट, समझो 30 लाख 40 लाख 50 लाख, अ स्पेसिफाइड अमाउंट बिकम्स पेबल मतलब कंपनी आपको पे करती, कब, ऑन द डेथ ऑफ द इंश्योर्ड, यानी कि समझो मेरी डेथ हो गई तब, अब वो डेथ कभी भी हो सकती है, 20 साल पहले भी तो हो सकती है ना, 20 साल की पॉलिसी है, अगर 10 साल में किसी पर्सन की डेथ हो गई तो कंपनी 10 साल में पे करती थी, कंपनी कब पे करेगी, डेथ के टाइम पे, क्योंकि अब तो पर्सन रहा ही नहीं ना, प्रीमियम कौन भरेगा, नहीं फैमिली नहीं भरेगी, अब डेथ हो गई, डेथ के टाइम पे कंपनी पे कर देती है, बेशक वो 2 साल में ही डेथ क्यों नहीं हो जाए पॉलिसी की, आपने पॉलिसी आज खरीदी 2 साल में डेथ हो गई, 2 साल में भी डेथ का पैसा मिल जाएगा, 20 साल तक रुकने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको, समझ आया, मतलब समझो, चलो मैं अपना एग्जांपल देती हूँ, तो मेरी डेथ हो गई, मैंने पॉलिसी खरीदी 20 इयर्स के लिए, तो 20 इयर्स से पहले मेरी डेथ हो जाती है, तो जिस डेथ पे डेथ हुई थी ना उस दिन पे मेरी फैमिली को पूरा का पूरा पैसा इंश्योरेंस कंपनी दे देती है ऑन द डेथ ऑफ द इंश्योर्ड। और अब ये जो और वर्ड है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर डेथ पे नहीं पे करती है, चलो डेथ नहीं हुई, अपॉन द एक्सपायरी ऑफ अ स्पेसिफाइड पीरियड, मतलब मैच्योरिटी डेट, इसका मतलब है अपॉन द एक्सपायरी ऑफ द स्पेसिफाइड पीरियड मतलब मैच्योरिटी डेट, अगर मैं 5-6 शब्दों को 2 शब्दों में बोलूं तो मैच्योरिटी डेट, तो अब मैच्योरिटी डेट क्या है मेरे पॉलिसी की, 20 साल, अब 20 साल खत्म हो गए, अब मेरी डेथ नहीं हुई तो क्या कंपनी नहीं भरेगी, भरेगी बिल्कुल भरेगी, कब भरेगी, मैच्योरिटी डेट पे, कॉमन सेंस, आई बात समझ में, विच एवर इज अर्लियर, यस मैम, यस, विच एवर इज अर्लियर का मतलब अगर मेरी डेथ पहले हुई तो पहले पैसा मिलेगा, किसको, मुझे तो नहीं मिलेगा ना, अब वो मेरे को ऊपर देने को थोड़ी आएंगे, ओके, मेरी फैमिली को मिलेगा, डेथ के टाइम पे फैमिली को मिलता है, अच्छा अगर मैच्योरिटी के टाइम पे मिलेगा तो वो मुझे ही मिलेगा, आपको मिलेगा ना, अच्छा, यस मैम, चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। जनरल इंश्योरेंस में क्या होता है, देखो जनरल इंश्योरेंस तो आपको बहुत सारी, देखो लाइफ इंश्योरेंस में तो लाइफ का कवरेज मिलता है ना, लाइफ को सिक्योर किया जाता है ना, सिर्फ एक चीज है लाइफ इंश्योरेंस में, इट इज ओनली वन थिंग, लाइफ, ओनली लाइफ ऑफ अ पर्सन, ठीक है, लेकिन जनरल इंश्योरेंस में तो आपको पता नहीं क्या क्या नहीं मिलता, फायर इंश्योरेंस देखो मिला हुआ है कवर, दिया हुआ है, जनरल इंश्योरेंस कवर करता है लॉसेस कॉस्ड बाय, किसकी वजह से लॉसेस हुए, रीजन क्या है, कॉज क्या है, कॉज मतलब रीजन, कॉस्ड बाय फायर, एक्सीडेंट, मैराइन क्या होता है, मैराइन क्या होता है, अब आप मरीन, हाँ मैराइन बोलो, मरीन बोलो, आप प्रोनाउंसिएशन सबका अलग अलग है, अब ये जो मैराइन इंश्योरेंस होता है ये होता क्या है, ये एग्जैक्टली, हाँ अगर आपके गुड्स, आपका बिजनेस है बहुत बड़ा, ठीक है, आप गुड्स को एक्सपोर्ट कर रहे हो शिप्स के जरिए, वाटर वेव्स के जरिए,
अब जो वाटरवे के थ्रू आपके गुड्स एक जगह से दूसरे जगह तक जा रहे हैं, ट्रांसफर हो रहे हैं फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस थ्रू वाटरवेज, ठीक है। आपने क्या मोड सिलेक्ट किया ट्रांसफर करने का? शिप्स। शिप्स के जरिए आपके बहुत सारे गुड्स है ना ट्रांसफर हो रहे हैं किसी और कंट्री में, किसी और स्टेट में, ठीक है। तो जब उस दौरान वाइल ट्रांसफरिंग गुड्स फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर थ्रू शिप्स, ओके, उस टाइम पे कुछ नुकसान हो गया, आपके गुड्स डूब गए, शिप डूब गई, तो सारे गुड्स भी तो डूबेंगे, गुड्स थोड़ी ऊपर चल के आएंगे खुद ही, नहीं डूब गए, अब सारे गुड्स डूब गए, तो आप क्या करेंगे? ऑलरेडी उस गुड्स का इंश्योरेंस लिया हुआ है, मेराइन इंश्योरेंस जिसे कहते हैं, ठीक है। मेराइन इंश्योरेंस में क्या होता है, जब ये गुड्स डूब गए या शिप डूब गई जिसकी वजह से गुड्स का नुकसान हो गया, या शिप में कुछ पानी भर गया या गुड्स मेरे डैमेज हो गए, चलो शिप डूबी नहीं लेकिन पानी भर गया था थोड़ा, तो मेरे गुड्स है ना डैमेज हो गए। डैमेज मतलब जैसे कुछ कुछ ऐसे होते हैं जिसमें पानी गया तो खराब हो जाते हैं गुड्स, चाहे मैंने इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स, चाहे मैंने पैकिंग कितनी भी अच्छी करी हुई हो लेकिन थोड़ा सा भी उसके अंदर पानी जाने के चांसेस हो गए तो मेरे गुड्स डैमेज। अब अगर डैमेज हो गए तो नुकसान हो गया, देखो बन जाएंगे वो गुड्स लेकिन मेरा उतना तो नुकसान हो गया, वापस बनाने के लिए भी तो वापस वर्कर्स को पैसा देना पड़ता है ना, तो अब मेरा नुकसान तो हो गया, जो नुकसान हो जाएगा ना वो कंपनी आपको पैसा भर के देती है, एंड दैट इज नोन एज मेराइन इंश्योरेंस। समझ आया? ऐसे ही होता है एक्सीडेंट इंश्योरेंस, एक जगह से दूसरी जगह तक मैं ट्रेवल कर रही हूँ, एक्सीडेंट हो गया मेरा, तो ठीक है मैं अलाइव हूँ लेकिन एक्सीडेंट हो गया, अब मेडिकल के खर्चे, ट्रीटमेंट, ऑपरेशन कराना वगैरह वगैरह, उसके सारा जो भी लॉस होता है मेरा, फाइनेंशियल लॉस होता है, वो सारा अमाउंट मुझे कंपनी भर के देती है। समझ आ रहा है आपको? उसे कहते हैं एक्सीडेंट इंश्योरेंस। एक्सीडेंट में गुड्स भी हो सकते हैं, गुड्स का भी एक्सीडेंटली हो सकता है, बाय रोड आपका गुड्स एक जगह से दूसरी जगह जा रहे थे ट्रक में, ट्रक का एक्सीडेंट हो गया, गुड्स जल गए, तो या फिर गुड्स चोरी हो गए ट्रक के रास्ते पे जाते समय, ट्रक में से सारे गुड्स चोरी हो गए, ठीक है, तो ये चांसेस भी तो हो सकते हैं। फायर, आग लग जाना, देखो कभी घर पे शॉर्ट सर्किट हो जाता है, आग लग जाती है ना, हम बच जाते हैं लेकिन घर को तो आग लग गई, अब हाँ बहुत सारी चीजें बच भी गई लेकिन बहुत सारा एरिया जल गया, तो जो मेरा नुकसान है वो कंपनी भर के देती है, उसे कहते हैं फायर इंश्योरेंस। समझ आ रहा है आपको? मैं एग्जांपल दे रही हूँ तो उसे कहते हैं जनरल इंश्योरेंस। ये सब आपका जनरल इंश्योरेंस में, ये सब आपका था जनरल इंश्योरेंस में, ठीक है। आप छोटा सा ना दो डेफिनेशन दिए, आपको जो अच्छा लगे ना आप वो डेफिनेशन पिक कीजिए और वैसा डेफिनेशन लिखिएगा। आप देखो पहला छोटा भी दिख रहा है और सिंपल भी है तो आप शायद वो लिखना ज़्यादा पसंद करें, दूसरा भी इजी है, थोड़ा डिटेल में उसको उसने समझा दिया उसको, ठीक है। अब देखो इंश्योरेंस क्या होता है, इट इज़ अ डिवाइस, इट इज़ अ मैकेनिज्म, इट इज़ दैट मैकेनिज्म विच गिव्स यू प्रोटेक्शन अगेंस्ट द रिस्क और प्रोविजन अगेंस्ट द इनएविटेबल कॉन्टीजेंसीज जो आने वाली है, पता नहीं है कब आ जाएं, कैसे आ जाएं, और उनका टाइम भी नहीं पता होता और ये भी नहीं पता होगा किस तरीके से नुकसान हो जाए। कॉन्टीजेंसी मतलब सडन कुछ इमरजेंसी आ गई, कुछ नुकसान हो गया, सडन हो जाता है ना, नुकसान तो सडन ही होता है, पता थोड़ी होता है नुकसान होने वाला है, सडन आग लग जाती है ना, ठीक है। और अ कॉरपोरेशन डिवाइस फॉर, कॉरपोरेशन मतलब ये पूरी कंपनी होती है, कॉर्पोरेट कंपनी होती है, फर्म होती है, ये कॉर्पोरेट डिवाइस होता है, कोई एक का काम नहीं है ये कोई किसी एक का, हमने ऊपर सबसे पहला हमने यही पढ़ा, इट इज शेयर्ड बिटवीन लार्ज नंबर ऑफ पीपल। बहुत सारे लोग आते हैं इंश्योरेंस कंपनी को प्रीमियम के नाम पे पैसा देते हैं, तो उसी प्रीमियम में से कंपनी आपको पैसा चुकाती है जब आपका नुकसान हो जाए। सो इट इज अ कॉर्पोरेट डिवाइस, इट इज नॉट अ कप ऑफ टी ऑफ वन मैन, इट इज नॉट वन मैन शो, एक बंदा इसको उठा नहीं सकता इस नुकसान को, ये कॉर्पोरेट डिवाइस है, बहुत बड़ी कंपनी होती है जिसमें बहुत सारे लोग एक साथ हिस्सा लेते हैं, पार्टिसिपेट करते हैं, प्रीमियम भरते हैं, पॉलिसी खरीदते हैं। अब वही प्रीमियम में से बहुत सारा ह्यूज अमाउंट ऑफ प्रीमियम होता है जिसमें से हम लोग मतलब मेरी कंपनी आपको पैसा चुकाती है टाइम टाइम पे जब रिस्क होगा तो
तो ये रिस्क स्प्रेड हो जाता है ना. देखो अब ये मेरा रिस्क था, सिर्फ मेरा, मेरी फैक्ट्री जल गई, 30 लाख का नुकसान हो गया, 30 लाख. अब 30 लाख मेरे लिए कितना बड़ा अमाउंट है, लेकिन जब यही मैं 10,000 लोगों के साथ शेयर करूं तो ये नुकसान कितना कम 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 हो जाएगा. अब छोटा सा एग्जाम्पल ले लो ना, छोटा सा एग्जाम्पल ले लेते हैं. अब है ना पिकनिक है, एक छोटी सी हमने पिकनिक प्लान कर ली, ठीक है. अब पिकनिक का खर्चा आ रहा है 20,000 रुपये, ठीक है. 20,000 रुपये का खर्चा आ रहा है पिकनिक का, 5 दिन की पिकनिक है, ठीक है. अब वो छोटी सी पिकनिक का खर्चा 20,000 रुपये, सोचो 20,000 रुपये एक जने पे कितना भारी पड़ेगा. ओ माय गॉड, 20,000 रुपये तो बहुत है ना, 5 दिन के लिए या 2 दिन के लिए या किसी भी कितने भी नंबर ऑफ डेज के लिए. 20,000 मैं अकेले नहीं उठाऊंगी. चलो मैंने 3 जनों को, मेरी 3 फ्रेंड्स हैं, ठीक है, हमारे 3 फ्रेंड्स को हमने बोल दिया चलो साथ में प्लान करते हैं. अब सोचो 4 जनों में 20,000 डिवाइड करो आप, तो 5,000, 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 4 फ्रेंड्स मिलके जा रहे हैं, तो उनमें 20,000 आप डिवाइड करो तो वो बर्डन कम होता है कि एक जना 20,000 उठा रहा है वो बर्डन कम होता है. आप मुझे आंसर दीजिए इसका. जो 4 जन जा रहे हैं मैम वो कम होगा. बिल्कुल, आप 4 फ्रेंड्स मिलके जाएंगे तो बर्डन कम हो जाएगा ना. वैसे ही बिल्कुल बिल्कुल इंश्योरेंस भी वैसे ही होता है. आपका 30 लाख का नुकसान हो गया. अब अगर आप, अगर आपने इंश्योरेंस पॉलिसी खरीदी है तो आपका जो ये 30 लाख है ना ये डिवाइड हो जाता है इसका. क्यों? क्योंकि बहुत सारे लोग आते हैं इंश्योरेंस खरीदने, बहुत सारे लोग है ना मिलके ये रिस्क को डिवाइड करते हैं. किस, अब ये बहुत सारे लोग आपस में नहीं मिले हुए होते हैं, ये इनकी कड़ी जो जुड़ी हुई होती है ना वो कंपनी के थ्रू जुड़ी हुई होती है ना. आपने भी प्रीमियम दे दिया कंपनी को, मैंने भी दे दिया, आपके मॉम डैड ने भी दे दिया, मेरे मॉम डैड ने भी दे दिया, ऐसे ही लाखों लोग आके मिलके कंपनी में प्रीमियम डालते हैं, तो कंपनी के थ्रू तो कड़ी जुड़ी हुई है ना हम लोगों की. तो जब नुकसान होगा तो ये आपका ही तो पैसा है, सब लोगों का पैसा है मिक्स करके, जो एक बंदे के नुकसान को चुकाता है कंपनी. Therefore, it is known as corporate device. अभी आएंगे फीचर्स में ये पॉइंट आएगी. It is a corporate device. It is not one man show. एक बंदा इसको उठा नहीं सकता ये रिस्क को. आप अपने फ्रेंड को बोलो मेरा 30 लाख का नुकसान हो गया, थोड़ा सा तू भर दे, थोड़ा मैं भर देता हूँ. वो कहेगा मैं कैसे भरूँ 15 लाख, समझ रहा है 15 लाख का नुकसान कितना ज्यादा है, मैं क्यों भरूँ. यहीं पर कंपनी भरेगी. अब कंपनी का खुद का पैसा थोड़ी है, ये तो लोगों का ही पैसा है ना. तो ये जो हम जो एक साथ आपस में आकर कंपनी के थ्रू, इट इज थ्रू कंपनी, कॉर्पोरेट कंपनीज, इनके थ्रू हम अपने रिस्क को स्प्रेड करते. कॉर्पोरेट मतलब लार्ज लेवल, कॉर्पोरेट मतलब रिलायंस टाटा कंपनीज की बात नहीं कर रही हूँ मैं, इंश्योरेंस कंपनी की बात कर रही हूँ. है इंश्योरेंस ही, लेकिन यहाँ पे कॉर्पोरेट डिवाइस क्यों दिया हुआ है. इट इज अ लार्ज कंपनी थ्रू विच पीपल कम एंड दे आर linked together, they pay the premium together and they are sharing the risk together because the risk is divided between large number of persons. आया समझ में, ये clear हुआ सबको, ये features में आएगी ये point, देखना corporate device, तब ये point काम आएगा आपको explanation लिखने के लिए, ठीक है. एक ही डेफिनेशन फटाफट देख लेते हैं, इस पर क्या दिया हुआ है, आपको वैसे जो अच्छा लगे आप लिख सकते हैं. इंश्योरेंस इज अ सोशल डिवाइस. सोशल मतलब इसमें कोई पर्सनल नहीं होता है, ये मैं नहीं कह सकती ये पर्सनल है, ये कंपनी लेवल पे होता है, ये बहुत सारे लोग मिलकर करते हैं, तो सोशल डिवाइस होता है ये. वेयर बाय द अनसर्टन रिस्क, जो जो इंडिविजुअल्स के साथ अटैच होता है, अनसर्टन रिस्क होता है, मे बी कंबाइंड इन ग्रुप, ग्रुप में भी ले सकते हैं, फैमिली इंश्योरेंस भी ले सकते हैं ना. मॉम डैड मेरा 3 जन का फैमिली इंश्योरेंस ले लिया, वो भी हो सकता है. एंड दस मेड सर्टन पीरियोडिक कॉन्ट्रीब्यूशन, क्योंकि मैंने ये रिस्क के लिए एक एक इंश्योरेंस ले लिया, एक रिस्क को अटैच, सॉरी रिस्क को कवर करने के लिए, क्योंकि मैंने ये पॉलिसी ले ली, इसके लिए मुझे स्मॉल पीरियोडिक पेमेंट्स करनी पड़ती है कंपनी को, उसे कहते हैं स्मॉल पीरियोडिक कॉन्ट्रीब्यूशन, जिसे कहते हैं प्रीमियम. अगर मैं ये प्रीमियम नहीं भरूंगी तो कंपनी भी मुझे सपोर्ट नहीं करेगी, ठीक है.
प्रोवाइडिंग फंड्स आउट ऑफ विच हु सफर लॉसेस मे बी रीइंबर्स्ड, जिनके जिनका नुकसान हो जाता है, जिनका नुकसान होता है उनको ये लॉसेस का रीइंबर्समेंट मिलता है. व्हाट इज रीइंबर्समेंट? भर के, हम हिंदी में नहीं कहते हैं भर के पैसा मिलेगा, पैसा भर के मिल जाएगा. मतलब पहले आपका नुकसान हो गया, आपने अपनी जेब से निकाला था ना ये पैसा जिसका नुकसान हो गया, अब वो पैसा आपको वापस आपके पॉकेट में मिलेगा भर के, उसे कहते हैं रीइंबर्समेंट. ठीक है, समझ आया? नुकसान होगा तो आपको कंपनी पैसा भर के देती है. जिनका नुकसान होगा, दोज हु सफर लॉसेस मे बी रीइंबर्स्ड. आया समझ में? क्लियर है? लेकिन एक बात ध्यान देने की बात है यहाँ पे, एक लाइफ इंश्योरेंस होता है जनरल. लाइफ इंश्योरेंस में ऐसा नहीं होता अगर नुकसान हुआ, अगर डेथ हुई तो पैसा मिलेगा. नहीं, लाइफ इंश्योरेंस एक ऐसा इंश्योरेंस है जिसमें डेथ नहीं भी होती है तो भी आपको पूरा का पूरा पॉलिसी अमाउंट वापस मिलता है ऑन अ मैच्योरिटी डेट. मैंने वही तो क्लियर किया पहले, ऑन डेथ और मैच्योरिटी डेट, विच एवर इज अर्लियर, जो पहले आएगा उस दिन पे पैसा मिलेगा. आई बात समझ में? लेकिन जनरल इंश्योरेंस ऐसा होता है, हाँ जनरल इंश्योरेंस ऐसा होता है जिसमें इंडेमनिटी कॉज होता है, एक इंडेमनिटी का रूल होता है. इंडेमनिटी का रूल मतलब नुकसान होगा तो पैसा भर के मिलेगा, नहीं तो नहीं मिलेगा. जनरल इंश्योरेंस में क्या होता है, आपने घर का इंश्योरेंस लिया था वन ईयर के दौरान, वाइल दिस वन ईयर अगर कुछ नुकसान हुआ ओनली देन द रीइंबर्समेंट विल टेक प्लेस, द क्लेम विल बी सेटल्ड, पैसा मिलेगा. अगर नुकसान नहीं हुआ तो कुछ नहीं मिलता, गया पूरा पैसा, कंपनी लेके जाती है वो कंपनी का हो जाता है. ये क्लॉज एंड कंडीशंस में लिखा हुआ रहता है, ये आपको पता होना चाहिए, ये जनरल नॉलेज है. इंडेमनिटी क्लॉज होता है, इंडेमनिटी लाइफ इंश्योरेंस में कभी भी नहीं होता है, जनरल इंश्योरेंस में हमेशा होता है. पैराडॉक्स है, देखो दो अलग चीजें. लाइफ इंश्योरेंस में कभी भी इंडेमनिटी बॉन्ड नहीं होता है. क्यों? क्योंकि डेथ हो या नहीं हो पैसा सर्टनली मिलता है, जरूर मिलता है, डेफिनेटली मिलता है. लेकिन जनरल इंश्योरेंस में जब तक नुकसान नहीं होगा तब तक पैसा नहीं मिलेगा. तो वही लिखा हुआ है यहाँ पे, देखिए प्रोवाइडिंग फंड्स, हम आपको प्रोवाइड करेंगे फंड्स, क्लेम सेटल करके देंगे, आउट ऑफ विच दोज हु सफर लॉसेस मे बी रीइंबर्स. उनका लॉस, जिनको लॉस हुआ है उन्हीं को ही रीइंबर्समेंट करके मिलेगा. ये पता है किसके लिए कह रहा है? जनरल इंश्योरेंस के लिए बोल रहा है. ये लाइन सिर्फ जनरल इंश्योरेंस के लिए हो सकती है, लाइफ इंश्योरेंस के लिए ये पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि लाइफ इंश्योरेंस में सर्टनली आपको मिलता ही मिलता है. ठीक है, समझ आया सबको ये? यस मैम. सो आई थिंक आज के लिए इतना ही, हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में कंटिन्यू करेंगे. ओके तो आप रिवीजन करते रहिए, कुछ डाउट आएगा तो हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करते हैं. बाय द वे अभी किसका लेक्चर है? अश्विनी मैम. अश्विनी मैम हाँ, तो है ना अभी, मतलब यस मैम. ओके तो मैं लीव करती हूँ. और खुशबू है? खुशबू क्लास में? यस मैम. आपको बना देती हूँ, ठीक है? सबसे पहले आपका नाम दिख रहा है. ओके बाय एवरीबॉडी, टेक केयर. Bye, ma'am. Thank you. Bye, ma'am. Bye, ma'am.